दोस्तों तो आज हम आए हैं हमारे गांव के पहाड़ों में घूमने। अभी कुछ समय पहले ही बारिश रुकी है, आपको पानी दिख रहा होगा, देखो कुछ समय पहले ही बारिश रुकी है और यहाँ पे चारों तरफ एकदम पानी भरा हुआ है। और ये पहाड़ जो देखो सामने वो पहाड़ दिख रहा है आपको, पहाड़ की चोटी पे देखो आपको बादल ऐसे टच होते हुए दिखाई दे रहे होंगे। बहुत अच्छा मौसम है, चारों तरफ पहाड़ पहाड़ है, हम पहाड़ों के बीच में खड़े हैं। और ये दोनों मेरे भाई हैं, एक वीडियो कॉल पे लगा हुआ है देखो। और ये पहाड़ का ऊपरी हिस्सा है, हम पहाड़ के लगभग बीचों बीच हैं। देखो क्या शानदार नज़ारा है। और यहाँ से बिल्कुल एकदम ठंडी ठंडी हवा आ रही है, बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत ठंडी हवा आ रही है। बस यहाँ पे थोड़ी देर बैठेंगे, यहाँ पे मैं बैठा हुआ हूँ, देखो यहाँ पे स्लीपर है मेरी, यहाँ पे मैं बैठूँगा थोड़ी देर, उसके बाद फिर आराम से नीचे चलेंगे, नहाएंगे। देखो मोर की आवाज़ आपको सुनाई दे रही होगी।